والسلام على رسول المسلمين وعلى المسلمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولهم نبذ الذين عليهم نبذ معروف وللجهال عليهم لدرجة. صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن النبي المنذر والعابرة: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا خاتم النبيين. الحمد لله رب العالمين. نهاية قبل قدر السابق الكرام مؤسس علماء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے ہمارے اس دورے تعلیم الاسلام کا جو عنوان ہے وہ آپ نے سماعت کر لیا ہوگا، حقوق نسبہ. اسلام نے عورتوں کو کیا کیا حقوق عطا فرمایا، عورت کا اسلام کی نظر میں کیا مقام ہے، کیا مرتبہ ہے، کیا عظمت ہے، اس کی کیا شان ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح اور حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے قبل معاشرہ مختلف برائیوں میں، مختلف چرائی میں مبتلا تھا. ہر طرف شراب کے جام پلائے اور پیے جاتے تھے، جوا عام تھا، یعنی ہر قسم کا ہنرونہ ظلم معاشرے کے اندر پایا جاتا تھا، اور بڑی بڑی برائیوں کے اندر لوگ مبتلا تھے، جس کی وجہ سے اس معاشرے کے رہنے والے لوگوں میں بگاڑ اور فساد کا پیدا ہونا اور ان میں صفات رذیلہ کا پیدا ہونا، بری عادات کا پیدا ہونا، ظلم بربریت کا پیدا ہونا، یہ ایک اس کا لازمی اور ضروری تقاضا تھا جو جرائم اور جرائیاں ان کے اندر پائی جاتی تھی. قرآن کریم نے مختصر الفاظ میں اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ اس وقت کتنا فساد تھا، کتنی خرابی تھی، کتنا فتنہ تھا، کتنی برائیاں اور کتنے جرائم تھے. فرمایا: ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، خشکی اور تری کے اندر ہر طرف فساد ہی فساد ظاہر ہو چکا تھا، ہر طرف بگاڑ ہی بگاڑ تھا، ہر طرف فتنہ ہی فتنہ تھا. کسی جگہ پر امن سکون اور فتنے سے محفوظ معاشرہ نہیں نظر آتا تھا. لہذا اس ماحول کے اندر بہت ساری کمزور طبقے کے مظلوم کے حقوق کو پامال کیا جا رہا تھا اور ان پر ظلم و ستم کیا جا رہا تھا، اور اس ظلم کا سب سے بڑا حصہ، بڑا شعبہ خواتین کے متعلق بھی تھا. ان کو اس وقت کے لوگ کیا حیثیت دیتے تھے اور کیا ان کی نظروں میں اس کا مقام تھا، اور اس وقت کے لوگ عورت کو کس نظر سے دیکھتے تھے، قرآن کریم نے اس کی بھی وضاحت فرمائی ہے. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا، اس وقت کے لوگ اس قدر خواتین کے حوالے سے ظلم و بربریت پر اتر چکے تھے کہ وہ خواتین کا وجود بھی اس زمین پر گوارا نہیں ہوتے. حتیٰ کہ ان میں سے کسی ایک کو جب
किसी औरत की बिशारत दी जाती, खबर दी जाती, तो फिर क्या होता, होता। कुरान कहता है कि उसको घर में बेटी के पैदा होने की खबर सुनकर खुशी नहीं होती थी, बल्कि मुस्बता उसका चेहरा बिल्कुल स्याह हो जाता था, वह अजीम और वो गुस्से में आ जाता था। यह तबारा मिन القوم من سوء ما بشر به, कौन से छुपता फिरता था उस खबर की वजह से उसको दी गई। अब उसके साथ क्या शुरू करता था, आयुसिकु वाला हूं, या तो सिद्दत और सुबाई के साथ उसको अपने घर में रोक देता था, घर में उसको जिंदा तो रहने देता था, लेकिन हर वक्त औरत को जिद्दत और रुसवाई का सामना करना पड़ता था, हर वक्त औरत को परेशानी का सामना करना पड़ता था। अब यह दूसरों को तुराब, यह दूसरा तरीका कार उनका यह था, औरतों के साथ दूसरा रवैया उनका यह था कि वो उनको पैदा होते ही मट्टी के अंदर गाड़ देते थे, जमीन में दफन कर देते थे। नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में बहुत सारे ऐसे लोग आए इस्लाम लाने के बाद जिन्होंने हुजूर की बारगाह में अपने गुनाहों का जिक्र किया, तो इस्लाम लाने से कबल उनसे हुए और माफी की दरख्वास्त की। उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अपने इस गुनाह का तस्करा करते थे कि हमने इतनी बेटियां जमीन में दफन की हैं, हमने इतनी बेटियों को जिंदा तक गौर किया है। एक आदमी ने मेरे इस्लाम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे से एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, कैसे माफ़ी हो सकती है, मैं तो हर वक्त उसी परेशानी में रहता हूँ, उसी गम में रहता हूँ। इस्लाम लाने से कबल मुझसे वो जो जुर्म हुआ था, वो जो गुनाह हुआ था, पता नहीं उसकी माफ़ी होती है नहीं। मुझे इस्लाम ने फरमाया, बयान करो उनसे क्या गुनाह हुआ। अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे हाथ एक बेटी थी, मैं कहीं चला गया, कुछ अर्से के बाद जब मैं आया घर में तो वो चलने फिरने के काबिल हो चुकी थी, वो प्यार के साथ मेरी तरफ आने लगी और मुझे अब्बा अब्बा कह कह के पुकारने लगी और मेरे साथ प्यार वाली बातें करने लगी, लेकिन या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा दिल पत्थर बन चुका था। मैंने उस बच्ची को हाथ से पकड़ा और कहा कि आओ तुम्हें सैर के लिए ले चलो। चुनाचे मैं उसको ले गया और एक कुएं के अंदर जाकर उसको मैंने फेंक दिया और वो ये आवाज़ें लगाती रही, अबू जान कहती रही, लेकिन या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने उसकी तरफ नहीं देखा मुड़कर, मैं उसको फेंक कर आ गया, वो अबू तू कहती। नबी अलैहिस्सलाम ने जब ये वाक्य सुना तो चश्मे फलक हुआ है कि नबी अलैहिस्सलाम की चश्मान मुबारक आंसू बहाने लगी, हुज़ूर की चश्मान मुबारक से छमा छम आंसू जारी हो गए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ आदमी, तूने मेरे सामने क्या वाकया बयान कर दिया है, दोबारा जरा बयान कर, तूने क्या किया था, क्या तेरा वाकया है। उस शख्स ने जब दोबारा अपना वाकया बयान किया तो नबी अलैहिस्सलाम इतने सख्त रोए, हुजूर की आंखों से इतने आंसू निकले कि नबी अलैहिस्सलाम की रीश मुबारक तर्क हो गई और वहां पर मौजूद जितने सहाबा थे वो सारे रोने लगे। इस कदर उस वक्त औरत के साथ जुल्म और सितम किया जाता था। नबी अलैहिस्सलाम ने उनको तसल्ली देते हुए फरमाया कि अब तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम इस्लाम के दामन में आ चुके हो। अल इस्लाम यहदी मुबारका लफदा हो, इस्लाम की यह बरकत है, उससे पहले जितने भी गुनाह हो जाए, जितने भी जुर्म हो जाए, लेकिन जब इंसान इस्लाम के दामन को थाम लेता है तो उसके सारे गुनाहों को मिटा देता है। तो अर्ज करने का मकसद ये है कि उस वक्त उस माशरे के अंदर, उस माहौल के अंदर औरत को बहुत बुरी नज़र से देखा जाता था, उसको जोतों के बराबर की हैसियत नहीं दी जाती थी, माशरे का एक बहुत घटिया उसको फर्ज समझा जाता था, उसका वजूद भी लोग गवारा नहीं करते थे और उस माशरे के अंदर अगर किसी के घर बच्ची पैदा हो जाती तो उसका घर मातम पैदा बन जाता था, दूर दराज से लोग चल के उसके पास आते और अफसोस करते कि भाई
कोई बात नहीं, तुम्हारे पास बच्चे आ गए हैं, तो उसके साथ अफसोस करके उसको तसली देते, यानी इस कदर औरत का जो वजूद है वो नागवार महसूस किया जाता था। और फिर मुख्तलिफ माशरों में, मुख्तलिफ शोबों में औरत के साथ क्या सलूक किया जाता था। हम अगर आलम दुनिया पर नज़र दौड़ाएँ तो फिर हमारे सामने ये बात वाज़ेह हो जाएगी, रोज़े रोशन की तरह आया हो जाएगी कि औरत को किस कदर बुरी नज़र से देखा जाता था, औरत के बारे में क्या तसव्वुरात थे इंसानी ज़हन के। फ़रास में औरत के बारे में ये तसव्वुर था कि औरत पूरा इंसान भी नहीं है, औरत आधा इंसान है, उसके अंदर इंसान की आधी रूह मौजूद है, पूरी रूह मौजूद नहीं है, लिहाजा वो माशरे के अंदर बहुत सारी बुराइयों की जड़ है, बहुत सारी बुराइयों का सबब है, लिहाजा उसको माशरे से ख़त्म कर देना चाहिए। चीन के अंदर औरत के बारे में तसव्वुर था कि औरत के अंदर शैतानी रूह मौजूद है, लिहाजा ये माशरे के अंदर बुराइयों के फैलाने का बहुत बड़ा सबब है, इसका बहुत बड़ा किरदार है जराइम को फैलाने का, लिहाजा इसके वजूद को माशरे से ख़त्म किया जाएगा तो फिर जाकर माशरे के अंदर अमन सुकून पैदा होगा। इसी तरह हिंदुइज्म में औरत के बारे में भी अजीब तस्वुर पाया जाता था कि अगर किसी औरत का शोहर और खावन मर जाता तो फिर उस औरत के लिए लाजमी था कि वो अपने आप को भी जला दे, अपने आप को भी आग के सुपुर्द कर दे और ख़त्म कर दे और अपने वजूद को बिल्कुल नेस्त व नाबूद कर दे, वरना अगर वो अपने आप को नहीं जलाती तो उस सूरत में उसको भी बड़ी शिद्दत और रुसवाई के साथ वक्त गुजारना पड़ता था। इसी तरह ईसाई मजहब के अंदर भी औरत के बारे में तस्वुर पाया जाता है कि औरत रूहानियत के अंदर और अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुर्ब हासिल करने के सिलसिले में बहुत बड़ी रुकावट है, बहुत बड़ा हिजाब है, लिहाजा इससे जुदा रहना चाहिए, जंगलों में सहराओं में रहना चाहिए और औरत को अपने करीब नहीं आने देना चाहिए, वरना अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुर्ब नहीं हासिल हो सकता, ये रूहानियत के लिए बहुत बड़ी रुकावट है। इस तरह जवाब के अंदर औरत के बारे में ये तस्वुर मौजूद था कि औरत का वजूद नापाक वजूद है, ये एक नापाक जिस्म है, लिहाजा इसको अपने आप से भी दूर रखा जाए और इबादत गाहों से भी दूर रखा जाए, क्योंकि ये नापाक है, ये इबादत गाहों में आने के काबिल नहीं है। इस तरह के मुख्तलिफ किस्म के तसव्वुरात और मुख्तलिफ किस्म के ज़हन औरतों के बारे में बने हुए थे, हत्ता कि खुद अरब की सरजमीन के अंदर भी लोग औरतों के बारे में अजीब अजीब ख्यालात रखते थे, अजीब अजीब तसव्वुरात रखते थे। लेकिन जब अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब की सरजमीन पर तशरीफ़ लाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआशरे का वो बिगड़ा हुआ ज़हन और औरत के बारे में वो अजीब तसव्वुरात और अजीब ख्यालात जो लोगों के जहनों में रचे हुए थे, बसे हुए थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तालीमात के ज़रिए और अमली नमूनों के ज़रिए उन बुरे तसव्वुरात को और उस पूरी ज़हनियत को ख़त्म करके औरत को एक बहुत बड़ा मकाम अदा फरमाया, कि वो मकाम किसी और दीन में, किसी और मज़हब में, किसी और माशरे में हमें नज़र नहीं आता, जो कि इस्लाम ने और बानी इस्लाम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को अता फरमाया है, उसकी मिसाल पेश करने से तमाम अदियान और तमाम मज़ाहिब हासिल हैं कि जो मकाम अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को अता फरमाया। कुरान करीम में अगर हम मुतारा करें तो बहुत सारे मकाम हमें ऐसे मिलते हैं जहाँ पर औरतों के हुकूक का तज़किरा है, उनकी अज़मत का तज़किरा है, उनके मकाम का तज़किरा है, उनकी शान का तज़किरा है। सूरह बकरा की आयत 288 में, 228 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया वलहुन्ना मिस्लु अल्लज़ी अलैहिन्ना बिलमारूफ, कि औरतों के लिए भी इसी तरह हुकूक है जैसे कि
औरतों पर मर्दों के हुकूम, यानी जिस तरह औरतों पर मर्दों के लिए हुकूम हैं और उन पर लाजिम है कि वो उन हुकूम को अदा करें, इसी तरह मर्दों पर भी औरतों के लिए हुकूम हैं और उन पर लाजिम है कि वो उनको अदा करें। तो इस आयत करीमा की रोशनी में हमें ख्वातीन के हवाले से ये हिदायत मिलती है कि इस्लाम ने और कुरान ने सिर्फ मर्दों को हुकूक नहीं अता फरमाए कि ख्वातीन एहसास कमतरी का शिकार हो जाए और मगरिब की तरफ से जो फैलाई हुई ज़हनियत है और जो फैलाई हुई साजिश है उसका शिकार हो जाए कि भाई औरत के साथ इस माशरे के अंदर बड़ा जुल्म किया जा रहा है और ये मजलूम तरीन फर्द है, इसको इसके हुकूक नहीं दिए जा रहे, इस पर पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, इसको आज़ादी नहीं दी जा रही, इसको मुआशी इस्तेदलाल नहीं दिया जा रहा। ये यहूद हलूद और इस्लाम दुश्मन हुकूमतों की तरफ से औरत के जहन में ये बात डाली जा रही है कि भाई तुम्हें इस्लाम के अंदर हुकूक नहीं दिए जा रहे, तुम पर जुल्म किया जा रहा है, तुम्हें घर की चार दीवारी के अंदर बंद करने की कोशिश की जा रही है, लिहाजा तुम इस्लाम से निकल कर हमारी तहजीब के अंदर आ जाओ, मगरिब की तहजीब के अंदर आ जाओ, तुम्हें आज़ादी भी दी जाएगी, तुम्हें माशी इस्तेकलाल भी दिया जाएगा और तुम्हें हर तरह के हुकूक दिए जाएंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में जो औरतों के हुकूक बयान फरमाए हैं, इस रोशनी में हमें उस फितने का भी जवाब मिल जाता है कि हमें कुरान सुन्नत में सिर्फ मर्दों के हुकूक नहीं सिखलाए गए, मर्दों की अजमत नहीं बताई गई, बल्कि जिस तरह मर्दों के हुकूक बयान किए गए हैं इसी तरह कुरान सुन्नत के अंदर औरतों के भी हुकूक बयान किए गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाया वआशिरूहुन्न बिलमारूफ, औरतों के साथ हर तरह से हुस्न सुलूक करो। इस आयत के उमूम में औरतों के साथ हर तरह का वो सुलूक जिसको अच्छा कहा जा सकता है, जिसको अखलाक हसना कहा जा सकता है, वो सारे के सारे सुलूक इस आयत के अंदर शामिल हो जाते हैं कि तो औरत के साथ हर तरह के साथ अच्छा सुलूक किया जाए, किसी तरीके से उसके साथ जुल्म सितम और उसके साथ बुरा सुलूक ना किया जाए। तो कुरान करीम ने और भी बहुत सारे मकामात पर औरतों के हुकूक बयान फरमा के हमें ये हिदायत दी है और हमें ये दर्स दिया है कि इस्लाम ने औरतों को वैसे ही नहीं छोड़ा और उनको बगैर हुकूक के ज़िंदगी नहीं दी, बल्कि इस्लाम ने जिस तरह मर्दों को हुकूक अता फरमाए हैं इसी तरह औरतों को भी बहुत सारे हुकूक अता फरमाए। लिहाजा इस्लामी ख़वातीन को मगरिब की इस फैलाई हुई साजिश और इस दिए हुए जहन के तहत अपने आप को नहीं लाना चाहिए और अपने जहन को मगरिब के जहन में जहन के साथ नहीं मिलाना चाहिए और अपने आप को एहसास कमतरी का शिकार नहीं करना चाहिए, बल्कि हमारी ख़वातीन को कुरान और सुन्नत का मुताला करना चाहिए। तो फिर उनको पता चलेगा कि जो मकाम, जो इज्जत, जो अजमत कुरान और सुन्नत ने औरत को अदा की है वो मगरिब की गलियों में नहीं है। अगर औरत मकाम और मर्तबा चाहती है, इज्जत और शान चाहती है, तो उसको मगरिब की गलियों में नहीं मिल सकती। मगरिब की गलियों में अगर कुछ मिल सकता है तो औरत को बेइज्जती मिल सकती है, औरत को बेग़ैरती मिल सकती है, औरत को बेहयाई मिल सकती है और औरत को ज़ुल्म और सितम मिल सकता है। अगर ये औरत इज्जत और मकाम चाहती है तो उसको अपनी नज़र मगरिब की गलियों में नहीं रखनी चाहिए, बल्कि मदीने की गलियों में दौड़ानी चाहिए। औरत की इज्जत और औरत की अजमत मदीने की गलियों में मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर औरतों के हुकूक के नमूने पेश फरमाए हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में जाम हिदायात इरशाद फरमाई है। एक रिवायत में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया खैरुकुम ली अहलिही, ए लोगों तुम में से सबसे बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए, अपनी अहलिया के लिए, अपनी बीवी के लिए
अपनी औरत के लिए सबसे ज्यादा बेहतर हो। और नबी अलैहिस्सलाम ने आगे अपना अमल पेश करते हुए अपने सुन्नत हमें बतलाते हुए साथ फरमाया, फरमाया वाला खैर उम्मुल अहली। और ये भी याद रखो मैं तुम में से सबसे ज्यादा अपनी अहलिया के साथ अच्छा सलूक करने वाला। ये गोया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने गुलामों को और अपने उम्मतियों को अमली नमूना अपना बताया है और अपनी फेरी सुन्नत नबी सलाम ने पेश की है कि तुम्हारे लिए मेरी तरफ से नमूना ये है कि तुम सिर्फ बाहर अपने अखलाक का मुजाहरा नहीं किया करो, सिर्फ बाहर लोगों के साथ अच्छा सलूक करना ये इस्लाम में काफ़ी नहीं है, बल्कि तुम्हारा जिस तरह बाहर लोगों के साथ अखलाक का मुजाहरा करना और अच्छे सलूक के साथ पेश आना ज़रूरी है, इसी तरह अपने घर के अंदर जो अफराद मौजूद हैं, तुम्हारी अहलिया मौजूद है, तुम्हारी बीवी मौजूद है, उसके साथ अच्छे अखलाक का मुजाहरा करना और हुस्न सलूक का मुजाहरा करना ये भी इस्लाम का ज़रूरी दफाता है। तो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर अहम मौका पर और हर अहम मकाम पर ख्वातीन का जिक्र किया है और उनके हुकूक को बयान फरमाया है और उनकी अहमियत को लोगों के दिलों में उजागर किया है, हत्ता कि वो तारीखी वक्त जो कि हज्जतुल विदा का वक्त था जब नबी अलैहिस्सलाम आखिरी हज फरमा रहे थे, उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम ने एक तारीखी खुतबा इरशाद फरमाया। सही मुस्लिम के अंदर ये रिवायत मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस तारीखी खुतबे के अंदर औरतों के हुकूक भी बयान फरमाए, उनके मामला को भी छेड़ा है और नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इत्तकुल्लाह फिल निसा, ऐ लोगों औरतों के बारे में अल्लाह ताला से डरते रहे, औरतों के हुकूक के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत का खौफ रखना, उससे डरते रहना, औरतों के साथ ज्यादती नहीं करनी, औरतों के साथ जुल्म नहीं करना, औरतों के साथ नजायज सलूक नहीं करना। इत्तकुल्लाह फिल निसा फइन्नकुम अखज़्तुमूहुन्न बिअमानतिल्लाह, फरमाया तुमने उनको अल्लाह की अमानत के तौर पर लिया है, वो जो तुम्हारे पास निकाह की वजह से और अक़्द निकाह की वजह से तुम्हारे पास आई हैं, तुम्हारे कब्जे में आई हैं, तुम्हारे अकल में आई हैं, तुम्हारे तहत आई हैं, तो फरमाया कि वो तुम्हारे पास अल्लाह की अमानत के तौर पर मौजूद है और अल्लाह की अमानत में तुमने खयानत नहीं करनी बल्कि उनके साथ हुस्न सुलूक का मुजाहरा करना है और उनके वो तमाम हुकूक जो तुम पर लाजिम हैं उनको पूरा करने की कोशिश करनी। नबी अलैहिस्सलाम ने हर अहम मौका पर हर अहम मकाम पर जिस तरह बाकी कमज़ोर किस्म की मखलूक के हुकूक को बयान फरमाया है जिनके हुकूक को समाजने में बवाल किया जाता था और उनके हुकूक को पूरा नहीं किया जाता था, नबी अलैहिस्सलाम ने इसी तरह औरतों के भी उन हुकूक का तज़किरा किया है जो उनको समाजने के अंदर नहीं किए जाते थे, वो जायज़ हुकूक भी और वो जो मुनासिब हुकूक भी थे वो भी औरतों को नहीं दिए जाते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर अहम मौका पर औरतों के हुकूक को बयान फरमाकर उनकी असमत को इस माशरे में उजागर फरमाया, हत्ता कि नबी अलैहिस्सलाम एक दफ़ा नमाज पढ़ा रहे थे, सियासत की रवायत, बच्चों के रोने की आवाज़ आई, नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी नमाज को ही मुख्तसर कर, जब नबी अलैहिस्सलाम से पूछा गया तो फरमाया इसलिए कि मुझे नमाज में बच्चों के रोने की आवाज़ आ रही थी, तो अगर मैं नमाज को मुख्तसर ना करता तो बच्चों के रोने की वजह से बच्चों की माँ को मशक्क़त और तकलीफ होती और बच्चों की माँओं को बहुत दुख और दर्द होता, तो इसलिए मैंने अपनी नमाज को मुख्तसर कर लिया है ताकि बच्चे की माँ को किसी तरह की कोई तकलीफ और मुशक्कत ना हो। इस कदर नबी अलैहिस्सलाम ने शफकत और हमदर्दी का मुजाहरा फरमाया, यानी जो समझ लीजिए कि औरतों के हुकूक को किस कदर लोगों ने बवाल करने की कोशिश की है और उनको ज़ाया करने की कोशिश की है, नबी अलैहिस्सलाम ने
उतने ही ज्यादा उनको हुकूमत अता फरमाई। नबी अलैहिस्सलाम ने उतनी ही ज्यादा उनको अजमत अता फरमाई, और सिर्फ जुबानी कलामी तौर पर नहीं, सिर्फ ये नहीं कि बयान कर दिया, बल्कि अमली तौर पर नबी अलैहिस्सलाम ने हुकूमत अता करके दिखाया, उनकी अजमत को जागर करके दिखाया है। जब शहजादी रसूल हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में आती, जब हुज़ूर उनसे मुलाकात किए जाते, तो हदीस की किताबें गवाह है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी पेशानी को बोसा देते थे और उनके हाथों को चूम लेते थे, और नबी अलैहिस्सलाम ये फरमाया करते थे, फातिमा को बिदअतु मिन्नी, लोगों याद रखो कि फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। लोगों ने तो बेटी को जूती को जूती की नोक समझा हुआ है, अपनी जूतियों से भी ज्यादा बुरा समझा हुआ है, लेकिन याद रखो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजीर बेटी का मकाम ये है कि वो जूती की नोक नहीं है, वो जूती के बराबर नहीं है, बल्कि वो बाप के दिल का टुकड़ा, बाप के जिगर का टुकड़ा। तो इस तरह नबी अलैहिस्सलाम ने औरत की सिर्फ एक सिंह और सिर्फ एक नौ के हुकूम को नहीं बयान फरमाया, बल्कि औरतों की जितने भी असनाफ हैं, उनकी जितनी भी अनवा है, उनकी जितनी भी हैसियत है, नबी अलैहिस्सलाम ने हमारी इस्लामी तालीमात में कुरान और सुन्नत में उन तमाम की अजमत को उजागर किया गया है। आज मगरिब हुकूम के निस्वा के बड़े दावे करता है और बड़े नारे मारता है कि हम औरतों के बड़े खैरखा हैं, हम औरतों के हुकूम के बड़े मुहाफिज हैं, लेकिन अगर गौर किया जाए तो मगरिब औरतों के हुकूम का मुहाफिज नहीं है, बल्कि औरतों के हुकूम को बवाल करने में सबसे ज़्यादा किरदार मगरिब का है, और खुद भी अहले मगरिब इस बात को इस दौर के अंदर तस्लीम कर रहे हैं कि जो सलूक मगरिब के अंदर औरतों के साथ हो रहा है उससे औरत की इज्जत और अजमत नहीं उजागर होती, बल्कि उसकी पहले इज्जत भी गिर जाती है। मगरिब के अंदर औरतों के हुकूम और औरतों की खिदमत और औरत की अजमत इसमें समझी जाती है कि औरतों के साथ नजायज सुलूक और नजायज ताल्लुकात कायम करके उनके हुकूम को पूरा किया जाए, उनके साथ नजायज ताल्लुकात कायम करके अपनी ख्वाहिश को पूरा किया जाता है, और समझा जाता है कि हम औरतों की बड़ी खिदमत कर रहे हैं और उनकी अजमत को बहाल कर रहे हैं और उनके हुकूम को अदा कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में ये औरत की अजमत को नहीं उजागर किया जा रहा, बल्कि उसकी अजमत को गिराया जा रहा है। इस्लाम के अंदर औरत को सिर्फ किसी एक हैसियत से अजमत और मकाम नहीं अता फरमाया गया, बल्कि दर्जनों हैसियतों से और दर्जनों मकामों से औरत को इज्जत और मकाम अता किया गया। कभी तो औरत को माँ की हैसियत से मकाम अता फरमाया गया, और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया याद रखो जन्नत की भी बड़ी अजमतें हैं, जन्नत की भी बड़ी शानें हैं, जन्नत का भी बड़ा मकाम और मर्तबा है, लेकिन अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, माओ के कदमों के नीचे जन्नत, जन्नत की अपनी बड़ी अजमत और मकाम है, लेकिन माँ के कदम की शान ये है कि अगर किसी ने जन्नत तलाश कर ली है तो माँ के कदमों को छूना शुरू कर, माँ की खिदमत करना शुरू कर। हजरत इमाम शाफी अलैहिर्रहमा की बारे में आता है, उनके दौर में उनके ज़माने में एक आदमी ने एक कसम उठाई कि अगर मैंने रात जन्नत के अंदर ना गुजारी तो मेरे बीवी को जीत ला। अब वो उस दौर के उस वक्त के उस इलाके के जितने उलमा थे उनके पास गया बारी बारी और उनसे पूछा कि इसका कोई हाल मौजूद है, मैं अपनी औरत को तलाक नहीं देना चाहता लेकिन मैंने ये कसम उठा ली अगर रात जन्नत में ना गुजारूं तो मेरी औरत को तलाक। अब जन्नत के अंदर तो मैं जा नहीं सकता, इसका कोई हाल बता दूँ, वो जिस आलिम के पास भी जाता उसके पास इसका कोई जवाब नहीं है, वो इसके जवाब से कासिर बिलाफिर किसी आदमी ने उसकी रहनुमाई की कि अगर तुम अपने इस मसले में जवाब चाहते हो तो इमाम शाफी की बात करनी चाहिए, वहाँ से तुम्हें इस मसले का हल मिल जाए। चुनाचे वो आदमी
चलता चलता तलाश करता करता इमाम शाफी अलैहिर्रहमा की बारगाह में पहुँचा और अपना सारा सवाल सारा मसला पेश किया। तो इमाम शाफी अलैहिर्रहमा ने फरमाया कि भाई तुम्हारे इस मसले का हाल मेरे पास मौजूद है। उसने कहा क्या हाल है? आपने फरमाया कि भाई इनको ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है, इसका हाल ज़्यादा परेशान नहीं है, आसान सा एक नुस्खा है, उस पर अमल कर लो तो तुम्हारी बीवी जो है वो तलाकों से महफूज हो जाएगी। फरमाया कि रात को तुम्हें ऐसे करना है कि अपनी चारपाई अपनी माँ के कदमों की तरफ बिछा दो और अपनी माँ के कदमों की तरफ सर रख के सो जाना। हदीस पाक में आता है कि जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। जब तुम माँ के कदमों की तरफ सो जाओगे तो यूं समझ लेना तुमने जन्नत के अंदर रात गुजारी, तुम्हारी वो कसम पूरी हो जाएगी। होया कि तुमने जन्नत के अंदर रात गुजार दी और अब तुम्हारी बीवी को कोई तलाक नहीं होगी। तो इस्लाम के अंदर औरत की जितनी चिन्हतें बनती हैं, उसकी जितनी असनाफ और जितनी अनवा बनती हैं, उन तमाम के अतबार से उसकी हैसियत और उसकी असमत और उसकी मकाम को उजागर किया गया और उसके हुकूक को बयान फरमाया। अगर वो बेटी है तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसके हुकूक को भी बयान फरमाया। हदीस पाक में आता है अबू दाऊद शरीफ की हदीस, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया मन कानत लहु उन्सा, जिसके हाँ कोई बेटी पैदा हुई वलम यकिदहा, उसने उसको जिंदा दरगोर नहीं की, जमीन में दफन नहीं किया, वलम युहिनहा, और फरमाया उसकी तौहीन भी नहीं की, उसको रुसवा भी नहीं किया, उसकी बेइज्जती भी नहीं की, बल्कि उसको इज्जत और मकाम के साथ अपने घर में रखा, उसको पाला पोसा, उसकी तरबियत की, उसको बड़ा किया, और फरमाया कि वलम युक्सिर वलदहु अलैहा, और अपने बेटों को उस पर तरजीह नहीं दी, बेटियों पर बेटों को तरजीह नहीं दी, बल्कि जिस तरह बेटों के साथ अच्छा सलूक किया इसी तरह बेटियों के साथ भी, बेटियों के साथ भी हुस्न सलूक से पेश आया, उनको भी बेटों के बराबर हुकूक अता फरमाए। फरमाया कि उसके लिए बशारत यह है कि अल्लाह जन्ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस अमल की बुनियाद पर उसने एक अपनी बेटी को पाला है, हालांकि उसकी अपनी बेटी है, किसी और की नहीं है, जो उसकी तबीयत और फितरत का भी लाजमी तकाजा है, उसकी अखलाक का भी तकाजा है कि उसको पाले। अखलाकी तौर पर भी उसका फर्ज है, लेकिन चूंकि ये शरीयत का भी मसला है, इस्लाम ने भी इसका हुक्म दिया है, कुरान और सुन्नत ने भी इस पर जोर दिया है, लिहाजा फरमाया कि जिसने अपनी बेटी को इस तरह पाला पोसा, उसकी तरबियत की, तो अदखलहुल्लाह जन्ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत एक बेटी के पालने पर उसको जन्नत अता फरमा। सुभान अल्लाह। इसकी तशरीह में नबी अलैहि सलाम ने दूसरे मकाम पर मज़ीद इरशाद फरमाया मन आला सलासा बिनातिन, जिस आदमी ने अपनी तीन बेटियों को पाला, उनकी कफालत की, औ सलासा अखवातिन, फरमाया कि जिस आदमी ने अपनी तीन बहनों की तरबियत की, उनको पाला, उसके वालिद फौत हो गए तो उसकी बहनें रह गई छोटी, तो उसकी किफालत में आ गई, उसने उनकी तरबियत की, उनको पाला पोसा, और रहमहुना, फरमाया कि उनकी ज़ाहरी और बातिनी तमाम हाजात को पूरा किया, यानी उनके दुनियावी मामलात का भी ख्याल रखा, उनके दीनी मामलात का भी ख्याल रखा, फ़अदबहुना, फरमाया कि उनकी तरबियत भी की, उनको अदब भी सिखाया, सिर्फ ये नहीं कि बस खाने के लिए दे दिया, पीने के लिए दे दिया, लिबास दे दिया, रहने के लिए रिहाइश दे दी, नहीं, बल्कि फरमाया फ़अदबहुना, ये भी ज़रूरी है कि अच्छी तरबियत की उसकी, उसको अदब सिखाया, उसको तालीम सिखाई, हत्ता युग्नियहुल्लाह, हत्ता कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको बेनियाज कर दिया, यानी उसकी शादी हो गई, वो आगे ब्याई गई और उसकी कफालत से निकल गई, तो फरमाया कि औजबहुल्लाहु जन्ना, ऐसे आदमी के लिए भी अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत को लाजिम करार देता था। नबी अलैहि सलाम ने औरत के हर नौ के हुकूम बयान किया, औरत की जो भी जिनत बनती, उसकी जो भी हैसियत, अगर वो खाला है तो नबी अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया
الخالہ تو مصر ہوگی، خالہ کا مقام ماں کی طرح، جس طرح ماں کی عزت، ماں کا ادب، ماں کا احترام اولاد پر لازم ہے، اسی طرح جو ماں کی بہن ہے خالہ ہے رشتے میں، فرمایا کہ اس کا ادب اور احترام بھی ضروری، اس کا مقام بھی ماں کی طرح. نبی علیہ السلام السلام نے عورت کے ہر نوع کے حقوق کو بیان کیا، بڑی جامعیت کے ساتھ اور بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا. ایک روایت میں آتا ہے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بیوی کے میرے اوپر کیا حقوق؟ حضرت معاویہ مشاعری نے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا، نبی علیہ السلام السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب تو کھانا کھلائے تو اس کو بھی کھلا، اور جب تو کپڑے پہنے تو اس کو بھی پہنا، اور فرمایا کہ اس کو رہائش دے رہنے کے لیے، اس کو اگر وہ کوئی ناگوار بات کر لے تو زیادہ سختی کے ساتھ نہیں مار، اور اس کو بری باتیں نہیں کرنی، بلا تہجر الا فی البیت، اور فرمایا کہ اگر تم اس سے بائیکاٹ کرنا چاہتے ہو تو گھر میں رہتے ہوئے اس کے ساتھ بائیکاٹ کرو، یہ نہیں تو اس کو گھر سے نکالو. نبی علیہ السلام نے اس طرح بہت ساری احادیث میں، بہت ساری روایات میں عورتوں کے مختلف حقوق کا تذکرہ فرمایا. یہاں پر ایک یہ بات بھی پیش نظر رہنی چاہیے کہ عورتوں کے حقوق اور مردوں کے حقوق یہ تھوڑے قرآن و سنت میں بیان کیے گئے، لیکن ہمارا تو ذہن آج بنایا جا رہا ہے مغرب کی طرف سے، ہمارے ذہنوں کو جو بات ڈالی جا رہی ہے اور جو عورتوں اور مردوں کے حقوق کے حوالے سے نعرے لگائے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ مرد اور عورت کے حقوق برابر ہیں، ان میں مساوات ہے، ان کے لیے برابری کے حقوق ہیں. اگر برابری کے حقوق مانے جائیں گے تو پھر ہی وہ ہے کہ ہم نے عورتوں کو حقوق دیے، اگر برابری کے حقوق نہیں مانے جائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے عورتوں کو کوئی حقوق نہیں دیے. اس سلسلے میں ہمیں قرآن و سنت کی تعلیمات یاد رکھنی چاہیے کہ قرآن نے جو یہ کہا ہے وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، کہ عورتوں کے لیے بھی اسی طرح حقوق ہیں جس طرح عورتوں پر مردوں کے حقوق ہیں. تو یہاں پر مفسرین کی تفاسیر اگر ہم اٹھا کے دیکھیں تو ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں جو لفظ مثل ارشاد فرمایا، عورتوں اور مردوں کے حقوق کی مماثلت کو بیان فرمایا ہے، تو اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہر لحاظ سے عورتوں اور مردوں کے حقوق برابر، ان کے اندر مساوات ہے، بلکہ مفسرین نے یہاں پر یہ تفصیل بیان فرمائی ہے کہ یہ مماثلت جن سے حقوق اور جن سے فعل کے اندر نہیں، اور تعداد حقوق کے اندر بھی یہ مماثلت نہیں کہ جتنے مردوں کے حقوق ہیں اتنے ہی عورتوں کے حقوق ہیں، یا جس نوعیت کے حقوق مردوں کے ہیں اسی نوعیت کے عورتوں کے ہیں. اگر یہ بات تسلیم کر لی جائے کہ جس نوعیت کے حقوق مردوں کے ہیں اسی نوعیت کے عورتوں کے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ عورت کے لیے مرد کا حق یہ ہے کہ عورت اس کو کھانا پکا کر دے، اس کے کپڑے دھو کر دے، اس کی خدمت کرے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد کی عورت کی خدمت کرے، وہ بھی اس کو کپڑے دھو کر دے، وہ بھی اس کو کھانا پلا کر دے، پکا کر دے. اگر ہم مساوات کے نعرے لگائیں گے اور مساوات ثابت کریں گے مردوں اور عورتوں کے حقوق میں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جس طرح عورت پر لازم ہے کہ وہ مرد کے کپڑے دھو کر دے اور مرد کو کھانا پکا کر دے، اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد پر بھی لازم ہے کہ وہ عورت کو کھانا پکا کر دے اور عورت کے کپڑے دھوئے. حالانکہ یہ عقل کے بھی خلاف ہے، نقل کے بھی خلاف ہے، فطرت اور طبیعت کے بھی خلاف ہے، اور قرآن و سنت کی تعلیمات کے بھی خلاف ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر مماثلت سے مراد جن سے حقوق اور جن سے فعل میں مماثلت نہیں، بلکہ یہاں پر مراد یہ ہے کہ جس طرح مردوں کے لیے عورتوں پر حقوق ہیں کہ وہ مردوں کے حقوق ادا کریں، اور عورتوں پر لازم ہے کہ وہ مردوں کے حقوق ادا کریں، اسی طرح مردوں پر بھی لازم ہے کہ وہ عورتوں کے حقوق ادا کریں.
तरह औरत पर लाजिम है कि वो मर्दों के हुकूक अदा करें जो अल्लाह ने हुकूक बयान फरमाए, इसी तरह मर्दों पर भी लाजिम है कि वो औरतों को हुकूक अदा करें। और जिस तरह मर्द को अपने हक का मुतालबा करने का हक है कि वो अपने हक का मुतालबा कर सकता है कि मेरा ये हक पूरा करो, इसी तरह औरत को भी ये हक है कि वो अपने हक का मुतालबा करे, भाई मेरा ये हक है इसको पूरा करो। तो इस इस्तिहकाक के मुतालबा और लुजूम के अंदर यहां पर मुवास है, ना कि जिन से हुकूक और जिन से फेल कर। लिहाजा ये बात जब हमको समझ आ गई और इससे हमें पता चला कि कुरान और सुन्नत में जो औरतों के हुकूक बयान फरमाए गए हैं वो जिन्स के लिहाज से उनमें मुसावात नहीं और तादाद के लिहाज से भी उनमें मुसावात नहीं है। लिहाजा अगर कोई जिन्स हुकूक के लिहाज से मुसावात का कौल करता है तो ये कुरान और सुन्नत के फैसले के खिलाफ, अकल और नकल के खिलाफ। अगर हम कुरान और सुन्नत का मुताला करें तो हमें पता चलता है कि मर्द को अल्लाह ताला ने ये इख्तियार दिया है कि वो हाकिम बन सकता है, वो अमीर बन सकता है, वो खलीफा और मुस्लिमीन बन सकता है, लेकिन औरत के पास इख्तियार मौजूद नहीं। औरत खलीफा और मुस्लिमीन नहीं बन सकती, औरत अमीर और मोमिनीन नहीं बन सकती, क्योंकि खलीफा और मुस्लिमीन को अपने घर से बाहर निकल कर लोगों के रियाया के हुकूक को पूरा करना लाजिम होता है, जिसके लिए उसको घर से बाहर निकलना पड़ता है। और औरत के लिए कुरान और सुन्नत का हुक्म यह है कि वो घर की चार दीवारी के अंदर वो बाहर निकलकर मोहल्ले की और बाजार की रौनक ना बने, बल्कि उसको अल्लाह ताला ने घर की रौनक बनाया। मर्द नबी हो सकता है, रसूल हो सकता है, अब तो नबूवत और रिसालत का चूंकि सिलसिला खत्म है, लेकिन ये उमूमी बात हो रही है कि मर्द नबी और रसूल बन सकता है लेकिन औरत नहीं बन सकती। इसी तरह मर्द के बहुत सारे ऐसे हुकूक कुरान और सुन्नत में बयान किए गए हैं जो औरतों के नहीं, जिससे पता चलता है कि दोनों में मुसावात नहीं। मर्द को हक है कि वो औरत को तलाक दे सकता है, औरत को हक नहीं कि वो मर्द को तलाक दे। मर्द पर लाजिम है कि वो औरत को हक महर अदा करे अगर औरत मुतालबा करती है। इस सिलसिले में बहुत सारी हमारे माशरे के अंदर कोताहियां पाई जाती है। हक महर अमल तो मुकर्रर करने के वक्त ही लोग उससे भी आ जाते, कहते हैं जी वो 32 रुपये होना चाहिए जनाब, बाकी जितना मर्जी खर्चा कर लें और के नचवाने पर और जो नजायज रस्में हैं उनको पूरा करने में जो मर्जी खर्चा आता है उसकी कोई परवाह नहीं। लेकिन जब हक महर का मसला आता है तो मौल साहब और शरीर जो हक महर है वो लिखते हैं कितना नहीं, वो 32 रुपये। इन लोगों से पूछना चाहिए कि क्या चीनी आप भी 10 रुपए की किलो मिलती है, घी आप भी 5 रुपए का किलो मिलता है। अगर 32 रुपए हक महर लिखवाते हो तो फिर दुकानदार को भी जाके क्या करोगे कि पहले 10 रुपए की मिलती थी किलो चीनी, आप भी 10 रुपए किलो, वो आगे से चपेट न लगाए तो भैया। तो हमें इस हवाले से भी अपनी कोताहियों को मद्देनजर रखना चाहिए कि हक महर जो शरीयत ने मुकर्रर किया है हमें वो अदा करना चाहिए, वो मुकर्रर करवाना चाहिए, ना कि अपने ज़हन के दुश्मन। शरीयत ने क्या मुकर्रर किया है, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ला महर अकल मिन 10 दिरहम, 10 दिरहम से कम हक महर नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता, कोई मुकर्रर कर दे फिर भी नहीं होगा, उसको फिर भी उतना ही देना पड़ेगा जितनी कम अज कम मिलता है शरीयत के। अब 10 दिरहम कितने बनते हैं, उलमाए किराम ने इसका अंदाजा लगाया तोले के हिसाब से तकरीबन 2.5 तोला चांदी बनती है, 32 रुपए की 2.5 तोला चांदी खरीदी जा सकती है। तो ये कैसे कहा जा सकता है 32 रुपए का कर है, शरीयत है जब हद हद लगा दी कम अज कम। और ये भी याद रखें कि ज्यादा से ज्यादा की शरीयत में कोई हक नहीं है, ज्यादा से ज्यादा कितना हक है शरीयत में कोई नहीं बयान किया गया कि तुम 3,000 रुपया दो, 5,000 रुपया दो, 10,000 रुपया दो, इससे ज्यादा हक महर नहीं हो सकता। शरीयत ने इसकी कोई हद नहीं लगाई, जितना दो दो फरीकैन में आपस में तय पा जाए
मर्द और औरत की तरफ से जितना तय पैच अखबार आए आपस में वो सही हक में निकलता, चाहे वो 50,000 हो, चाहे 1,00,000 हो, चाहे 2,00,000 हो। हमारा अलमिया ये है कि हम समझते हैं कि सिर्फ 32 रुपए शरिया के महर है, उसके अलावा शरिया के महर शरे मोहम्मदी हमें उस वक्त याद आ रहा, बाकी जिंदगी के मामला के अंदर हमें शरे मोहम्मदी नहीं आ रहा। और फिर जब मुकर्रर कर भी दिया जाएगा कोई मौलवी साहब जोर लगा के मुकर्रर करवा दें शरी हक में, तो फिर उसकी अदायगी के अंदर बड़ी कोताही की जाती है। बाद लोगों को तो जहन नहीं होता कि बस वो लिख रहे हैं कि अपना ये कौन सा अदा कर रहा है। नबी अलैहिस्सलाम ने उस शख्स के बारे में फरमाया जो ये जहन रखता है कि औरत का हक मैं नहीं अदा कर रहा, उसकी नीयत ये कि अदा नहीं करना। फरमाया कल क़यामत वाले दिन जब वो उठाया जाएगा तो वो जानियों की सफों में उठाया जो ये नीयत रखता है कि औरत का हक मैं ले लूं। लिहाजा ये भी औरत के हुकूक में से एक हक है, अगर वो अपनी खुशी से माफ करे तो कर सकती, कोई माफ करवा नहीं सकता। ये बात याद रखो, जबरन कोई माफ नहीं। हमारे माशरे के अंदर ये है कि जबरन माफ करवाया जाता, जबरन माफ नहीं करवाया जा सकता। अगर वो खुद माफ कर दे तो ठीक। इसी तरह जो विरासत के मसाइल, जिस तरह जमाने जाहिलियत के अंदर औरत को विरासत से महरूम रखा जाता था, आज भी हालांकि नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात, कुरान और सुन्नत की तालीमात हमारे पास मौजूद है कि ज़कर मिस्र हज़िर उसे, कुरान ने वाज़ह अल्फाज में फरमा दिया कि जिस तरह औरत के लिए विरासत है, मर्द के लिए विरासत है, इसी तरह औरत के लिए भी। मर्द को अगर दो हिस्से मिलने हैं तो औरत को एक हिस्सा मिलना है। यहाँ पर एक बड़ी खूबसूरत बात याद आई, कुछ सवाती नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुई और हज करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ऊपर जुल्म है कि मर्दों को हमारे हक से दुगना दिया जाता है विरासत। तो नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम ये भी तो देखो तुम्हें दूसरी तरफ से भी हक दिया जाता है, शोहर की तरफ से भी दिया जाता है। अगर बाप फोत हो गया तो उसकी जायदाद से भी, और अगर शोहर फोत हो गया तो उसकी जायदाद से भी। तो इस तरह आजकल हमारे माशरे के अंदर विरासत के हवाले से भी बहुत सारी कोताहियां पड़ी। उनमें से एक कोताही औरतों की विरासत के हवाले से पाई जाती है कि उसकी विरासत को तकसीम ही नहीं किया था शुरू से, पर जो मर्द मर्द हैं उनमें तकसीम कर दिया। हालांकि ये लाजमी और ये शरीयत का फर्जी तकाजा है वरसा पर, तो वो सबसे पहले जितने भी वरसा बनते हैं उसे, चाहे वो मर्द हैं चाहे औरतें हैं, उन तमाम के हिस्से निकाल और उस पूरी विरासत को उन तमाम पर तकसीम किया जाए और तमाम को उनका जो हिस्सा है वो उनकी मिल्कियत में दे दिया जाए। फिर अपनी मर्जी से जबरन नहीं माफ करवाया जा सकता, बहन भी अपना लिख दो जी मैं उनकी विरासत दे रहे हैं। आजकल तो ये होता है बहन से लिखवा लिया जाता है और वो भी शर्म के बारे लिख देती है। हालांकि बात का ऐसा भी होता है कि उसके अंदर से जहन नहीं होता माफ कर दे, लेकिन चूंकि हमारे माशरे का एक मजाज बन चुका है, एक हमारे माशरे का माहौल बन चुका है, लिहाजा उसको ना चाहते हुए भी माफ करना पड़ता है, ना चाहते हुए भी उसको छोड़ना पड़ता है। लेकिन ये शरीयत के हुकूम में से एक हक है जिसकी हम औरत के मामले में हक तरफी कर रहे हैं। सबसे पहले वो तमाम जो विरासत है उसको तस्लीम करना चाहिए, फिर अपनी खुशी से अगर कोई औरत चाहे अपने भाई को कह दीजिए मेरा हिस्सा है कि मेरी तरफ से तुम ले लो, तो वो अलग बात। लेकिन वरसा पर यह लाजिम है कि वो सबसे पहले उनकी जो विरासत बनती है उनके हवाले के लिए उनकी मिल्कियत है। हज़रत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला का इस सिलसिले में अमली नमूना हमारे पास मौजूद है, जिससे पता चलता है कि इस्लाम ने कितना जोर दिया है विरासत के हवाले से। तारीख खुलफा के अंदर ये रवायत मौजूद है, हज़रत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने विसाल से कबल अपनी बेटी हमारी अम्मा जान हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, बेटी जिस तरह मैं जिंदगी के अंदर तुम्हें खुशहाल देखना चाहता था और मैंने तुम्हें खुशहाल देखा है, इसी तरह मैं अपने मरने के बाद भी तुम्हें खुशहाल देखना चाहता हूँ। फरमाया कि जो बात हुजूर का मैंने तुम्हारे हवाले किया
कि तुम इसको इस्तेमाल करते हो, जैसे मर्जी चाहो उसको इस्तेमाल करो। ये बात याद रखना, मेरे फौत हो जाने के बाद वो बात तुम्हारा नहीं रहेगा बल्कि तुम्हारे भाइयों और तुम्हारे बहनों में नसीब हो जाएगा। हजरत सैयद आशिक सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करते हैं, अब्बा जान मेरी तो एक ही बहन है,